हेलो एवरीवन, मेरा नाम निशा है और मैं गुरुग्राम हरियाणा से हूँ। मैं डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी की नाइस टीम का दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि 16 जून को मुझे फीवर हुआ था। 17 जून को मैंने डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी की नाइस टीम से संपर्क किया तो उन्होंने मुझे फॉर्म भेजा, मैंने वो फॉर्म फिल किया। तो 17 जून से ही उन्होंने मेरा ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना किसी फ़ीस के। उन्होंने मेरे को 3 स्टेप फ्लू डाइट फॉलो करने के लिए बोला और स्पेशल एक डॉक्टर को मेरा केस दे दिया गया। वो डॉक्टर मेरे को डेली मेरा ट्रीटमेंट करती रहीं, मुझे बताती रहीं कि भाई मुझे 3 स्टेप फ्लू डाइट में क्या क्या लेना है। तो जैसे ही 17 तारीख को मैंने अपना फर्स्ट फ्लू डाइट फॉलो किया तो मेरा फीवर बिना किसी टैबलेट के, बिना किसी भी दवाई के मेरा फ़ीवर 100 से ऊपर नहीं गया। और नेक्स्ट डे सेकंड डे मेरे को फ़ीवर भी नहीं आया। जो गले में थोड़ी बहुत दिक्कत भी थी, मुझे गले में दिक्कत थी, थोड़ा ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही थी, तो कई सारी चीज़ों में मुझे धीरे धीरे तीसरे दिन तक मुझे सारी चीज़ों से थोड़ा थोड़ा आराम मिलने लगा। लेकिन मैं नाइस टीम का इसलिए भी धन्यवाद करना चाहती हूँ, क्योंकि जैसे ही मुझे रात में ज़्यादा दिक्कत हुई तो स्पेशल जो एक डॉक्टर थी वो मेरे साथ फ़ोन के टच में रहीं सारी रात। वो मुझे बताती रहीं, जब मुझे ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही थी तो उन्होंने मुझे अपना इलाज वो मुझे बताती रहीं और मैं वो लेती रही। 3-4 घंटे में मुझे उसमें आराम आ गया और मैं आज बिल्कुल ठीक हूँ। इसलिए मैं आज नाइस टीम का दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि ये टीम ऐसे ही काम करती रहे और लोगों का भला कर रही है। तो इससे बढ़िया तो क्या हो सकता है, बिना पैसों के, बिना किसी फीस के ये डॉक्टर्स अपना दिन रात लगा रहे हैं। ये भी एक समाज के लिए बहुत भला काम कर रहे हैं। मैं तो खुद हैरान हूँ कि मैं पहली बार ज़िंदगी में, 36 साल की आज मेरी एज हो गई है, पहली बार ज़िंदगी में बिना दवाई के मेरा बुखार उतरा है और ये सारे सिम्टम्स चले गए जो भी थे गले की प्रॉब्लम के और ब्रीदिंग प्रॉब्लम सारी मेरी ठीक हो गई है। और सबसे बड़ी बात कि घर की ही चीज़ों से, बाहर से मुझे कुछ और भी नहीं लाना पड़ा और बस ये फ्लू डाइट फॉलो की थी मैंने, 3 स्टेप फ्लू डाइट। और अब ये आगे मुझे थायराइड भी है। अब ये डॉक्टर नाइस टीम मेरा थायराइड को भी क्योर कर रही है और मैं पहले से काफ़ी बेटर फील कर रही हूँ। थैंक यू।